हेलो तो गाइस, वेलकम बैक टू दिस अनदर वीडियो। आज ना मैं अपने नए V3 को जला के देख रहा हूँ और टॉप स्पीड को भी मैं चेक तो नहीं कर पाऊँगा, लेकिन फर्स्ट गियर चैलेंज सेकंड गियर चैलेंज को शायद से मैं चेक करूँगा। एक गियर में कितना मिलता है और दो गियर में कितना मिलता है उसको देखेंगे हम। डाल यहाँ 1 गियर बैठा मतना और 2 गियर बैठा मतना 3 गियर बैठा मतना दिबा 3 गियर 4 ना सालना मतना बदोंगा 4 खन बुने मजना बदोंगा मैना हुनन बाजार वाइजक game nga mo the game na ngay nonin daw ready ka again daw mo ta game ya 1 gear ong jok ta game 1 gear ro daw 48 71 97 3 gear 4 gear je manjana ba tong jok daw मैंने वो सोचा जो बजलन 4 गेम में मैं चैलेंज करने के लिए नहीं पाऊँगा, क्योंकि ना इसमें बाज़ार तक मैं पहुँच गया हूँ। इसलिए ये बाद में मैं और हाईवे तक जाऊँगा ना, उस टाइम में मैं चेक करूँगा कैसा आता है और कितने मीटर में कितना क्या आता है उसको मैं चेक करूँगा। और अभी जो मैं बाज़ार के लिए थोड़ा निकला हूँ, क्योंकि ना इसलिए मैं थोड़ा कम है, इसलिए मैंने वो जो सामान मंगाया था ना उसको लेने के लिए मैं जा रहा है। वीडियो को यहाँ ना दंग थोंगे लोग वीडियो ये परी खाते मत है क्योंकि ना मैं मेरे GoPro को मैंने चार्ज नहीं किया था इसलिए